फ्रेंड्स, हमारी मोटर बन के बिल्कुल रेडी हो चुकी है। पहले उसमें रन नहीं कर रही थी, अब बिल्कुल हमारी रन कर रही है। एक बार उसमें स्विच ऑफ करके अब स्विच ऑफ करते हैं, स्विच ऑन करते हैं, देख सकते हो बिल्कुल रेडी है, देख सकते हैं। और ये हमारे को धक्का मारने की जरूरत नहीं पड़ रही है, आराम से चली मोटर, सीरीज पे चली, बिल्कुल लड़क भी नहीं चली, सीरीज पे चली मोटर। तो ऐसी मोर वीडियो सीखना है तो फिर उसको सब्सक्राइब कर लो।